दोनों हाइड्रा को लेवल में करके हम दोनों को एक साथ जो है सेम एंगल पे रखेंगे और उसके बाद जो है अपना फाउंडेशन का होल लेवल है। फाउंडेशन हमने जिसके हिसाब से बनाया है, जिस बोल्ट के हिसाब नीचे जो है वो कॉलम आ रहा है, उसके लेवल को जब अपन मैच करेंगे, मैच करने के बाद उसके बाद ही हम मिक्सचर मशीन को डाउन करके जो है फाउंडेशन के ऊपर रखेंगे।